हार्ट मर्मर्स। तो हार्ट मर्मर्स एक ऐसा टॉपिक है जिसमें हमारे 2 एस्पेक्ट आते हैं। एक एस्पेक्ट ये है कि इसको आपने बज़ाहिर खुद सुनना है। अब वो आप रियल लाइफ़ में सुने या वो आप यूट्यूब से सुने, वो आप किसी भी तरीके से सुने। लेकिन एक एस्पेक्ट ये है कि आपको इन्हें सुनना है। जो दूसरा एस्पेक्ट है वो ये है जो दूसरा एस्पेक्ट है वो ये है कि आपने इनके क्लिनिकल एसोसिएशंस को याद रखने के साथ-साथ आपको इनकी आवाज़ सुननी है। ये 2 एस्पेक्ट है उसके। अगर मेरी खुद की पर्सनल रिकमेंडेशन आप माने तो वो ये है कि अगर आपने सिर्फ क्लिनिकल एसोसिएशंस को ध्यान में रखा तो आपको इनकी ऑडियो को सुनना याद करने की ज़रूरत है। पेपर में आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं किया जाता कि आप एक कार्डियोलॉजिस्ट की तरह हर मर्मर को आइडेंटिफाई करें और आंसर करें। पेपर में क्योंकि बाकायदा से ऑडियो फाइल दी हुई होगी, तो ऐसा नहीं एक्सपेक्ट किया जाएगा आपसे कि आप हर मर्मर को आइडेंटिफाई करें और फिर उसकी जो है उसको आइडेंटिफाई करके आप उसके मुतालिक पॉइंट्स बताएं। मगर वो आपसे ये एक्सपेक्ट ज़रूर करते हैं कि आपको क्लिनिकल एसोसिएशंस याद होनी चाहिए। तो अगर आपकी थ्योरी स्ट्रॉन्ग है, तो आपके मर्मर्स की जो ऑडियो वाला जो पार्ट है, उसको आप कंप्लीटली स्किप भी कर सकते हो, तो आपको फ़र्क महसूस नहीं होगा। मैंने पर्सनली खुद ये किया था अपने अपने टाइम। वो आपको ज़रूरत नहीं है ऑडियो को जाके बार-बार सुनने की, याद करने की। ऑफ़ कोर्स प्रैक्टिस अगर आप करना चाहें, तो आप ज़रूर कर सकते हो। तो यहाँ पे हम थ्योरी के हिसाब से हम उसको देखेंगे कि इसकी थ्योरी किस तरीके से हम स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। और ऑडियो का जो हिसाब-किताब है वो आपको खुद ही देखना है। थ्योरेटिकल मैं आपको इतना समझा दूँगा कि आप जो है पेपर में इसको इसको कर सबसे पहले शुरुआत करते हैं एओर्टिक स्टेनोसिस से। अच्छा स्टेनोटिक्स जो वो वॉल्स होते हैं या इसको मैं अगर इस तरीके से कहूँ कि हमने हार्ट मर्मर्स को सिस्टोलिक में और डायस्टोलिक में डिवाइड किया। अब अगर आप इसको सिस्टोलिक और डायस्टोलिक के तरीके से समझेंगे तो ये आपको याद भी रहेगा, आइडेंटिफ़ाई करने में आसानी भी होगी कि पेपर में किस तरीके के वॉल्व की बात हो रही है। सबसे पहले इसकी ऑस्कल्टेशन की थोड़ी-सी डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दी हुई है, जो कि ये क्वेश्चन के अंदर एज़ अ लाइन लिखी हुई आती है। तो ये डिस्क्रिप्शन आपने याद रखनी है, क्योंकि पेपर में क्वेश्चन में एज़ इट इज़ लाइन आती है, क्रेशेंडो डिक्रेशेंडो की लाइन जो है एज़ इट इज़ आए पेपर के अंदर। तो ये आपने याद रखनी है। क्रेशेंडो डिक्रेशेंडो का बस मतलब ये है कि ये पहले बढ़ता है और फिर बाद में कम होता है। क्रेशेंडो मतलब कि पहले बढ़ता है और फिर बाद में कम होता है। जैसे कि आप देख सकते हो, ये पहले बढ़ रहा है और फिर बाद में कम हो रहा है। तो क्रेशेंडो डिक्रेशेंडो का मतलब समझना। और ये इजेक्शन मर्मर है, यानी कि इस तरीके का साउंड आएगा कि कोई चीज़ एग्ज़िट करती है। इसमें सवाल के अंदर इस डेलिएट्स टू द कैरोटिड्स वाली लाइन ज़रूर आ सकती है, तो ये आपको याद रखनी है। इसमें ये आ सकता है कि पल्सेस पावर रिटार्डस, जो कि इसका पैथोन्यूमोनिक है। तो मतलब ये है कि पल्सेस जो है वो वीक हो जाती है। और वो वीक क्यों होती हैं? क्योंकि एओर्टिक स्टेनोसिस में वो एओर्टिक वॉल्व खुलने में इतना उनको टाइम लगता है और इतना प्रेशर लगता है उसको खोलने में, कि जो पल्स प्रेशर होता है वो काफ़ी कम हो जाता है। पल्स प्रेशर ज़ाहिर-सी बात है डिफरेंस होता है, ग्रेडिएंट होता है। अगर आप ग्रेडिएंट को कम कर दोगे, तो पल्स कम हो जाएगी। इसलिए इसमें ना पल्स वीक हो जाती है। क्योंकि वॉल्व को खोलने में इतना टाइम लगता है कि पल्स की स्ट्रेंथ उतनी बचती नहीं है। पल्सेस पावर पावर रिटार्डर्स ये आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। और ये जो ऊपर डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है ये इसका इम्पोर्टेंट। क्लिनिकल एसोसिएशन में ये ज़्यादातर जो है सबसे कॉमन एल्डरली पेशेंट्स में हो सकता है। अगर आपको सवाल में सिर्फ एक एल्डरली पेशेंट दिया हुआ है और उसमें एक मर्मर दिया हुआ है, तो आपने याद रखना है एओर्टिक स्टेनोसिस को। और ये फिजियोलॉजिकल होता है, ये एज रिलेटेड कैल्सिफिकेशन की वजह से होता है। तो अक्सर औकात कंफ्यूज करने के लिए वो यंगर पेशेंट दे देते हैं सवाल के अंदर, और यंगर पेशेंट के अंदर भी कैल्सिफिकेशन हो सकती है, लेकिन वो तब होगी जब एओर्टिक वॉल जो है वो बाइकस्पिड एओर्टिक वॉल्व होगा। असल में दर हकीकत जो एओर्टिक वॉल्व होता है वो ट्राइकस्पिड होता है, लेकिन जेनेटिकली किस कुछ कुछ लोगों में बाइकस्पिड होता है। तो जिनके अंदर बाइकस्पिड होता है उनके अंदर कैल्सिफिकेशन होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, अर्ली कैल्सिफिकेशन होने से। तो इसलिए अगर वो आपको यंगर पेशेंट में एओर्टिक स्टेनोसिस जैसा मर्मर्स है और आप थोड़ा कंफ्यूज होते हैं, तो ये बात याद रखनी है कि ऐसा हो सकता है। ओल्डर में तो ये होगा ही होगा। इसके कुछ सिम्पटम्स आएँगे साथ-साथ, जिसको सैड के निमोनिक से याद रखा गया है।
जैसे सिंकपी, एंजाइना और डिस्पिया। पेशेंट को अक्सर औकात चक्कर आ रहे होंगे, अब वो बेहोश हो जाएगा, उसको सांस लेने में तकलीफ होगी, उसे चेस्ट पेन हो रहा होगा। तो एमआई की तरफ लेके जाने की कोशिश करेंगे आपको, लेकिन कोई भी ईसीजी से किसी भी तरीके से ना कोई एब्नॉर्मैलिटी नज़र नहीं आएगी। सिर्फ ऑस्कल्टेशन में आपको मरमर मिलेगा और ये सिम्टम्स मिलेंगे। इससे आपको लिंक करना है कि एओर्टिक स्टेनोसिस की बात हो रही है। जैसा कि मैंने कहा, प्रेशर ग्रेडिएंट कम हो जाता है, तो वो यहाँ पे समझाया हुआ है कि लेफ्ट वेंट्रिकल का प्रेशर बढ़ जाता है एओर्टिक से, तभी जाके ये खुलता है, तभी जाके ये वॉल्व खुलता है, वरना ये ओपन नहीं होगा। या अक्सर वैसे भी लेफ्ट वेंट्रिकल का प्रेशर एओर्टा से बढ़ना चाहिए, सब खुलेगा, लेकिन इसके अंदर ज़्यादा बढ़ता है, जो जो स्ट्रेंथ होती है वो ज़्यादा होती है। ठीक है, तो सिस्टोलिक वॉल्व ये हो गया। सिस्टोलिक ये कैसे है, क्योंकि आप वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तभी तो ब्लड जाएगी आपके पल्मोनरी आर्टरी में और एओर्टा के अंदर ना। माइट्रल रिगर्जिटेशन क्या है, के ऊपर आया था, ये भी सिस्टोलिक मरमर है, क्योंकि वेंट्रिकल्स जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तब माइट्रल या ट्राइकस्पिड वॉल्व को बंद रहना चाहिए, मगर क्योंकि उनके अंदर इनसफिशिएंसी आ जाती है तो वो बंद नहीं रह पाते, तो रिगर्जिटेट करते हैं। ये सिस्टोलिक है। ये आपको होलो सिस्टोलिक और हाई पिच करके मिलेगा। फ्लोइंग मरमर इस वजह से क्योंकि जो सारा ब्लड वेंट्रिकल के अंदर जमा हुआ हुआ है वो जाएगा, तो इसलिए थोड़ा ब्लोइंग क्वालिटी का आपको मिलेगा, मतलब एक लाउड मरमर मिलेगा आपको। अब माइट्रल जो है वो आपको एपेक्स में मिलेगा, क्योंकि हमने हार्ट ऑस्कल्टेशन साइट्स में पढ़ा था कि एपेक्स जो है वो माइट्रल की एरिया है, तो माइट्रल आपको एपेक्स में मिलेगा। और इसमें ये सेंटेंस को दे सकते हैं कि एक्सिला की टुवर्ड्स रेडिएट कर रहा है। ट्राइकस्पिड जो है आपको ट्राइकस्पिड एरिया में मिलेगा। माइट्रल रिगर्स काफ़ी हाई यील्ड है, क्योंकि ये सबसे कॉमन होता है इस्केमिक हार्ट डिजीज़ के बाद, यानी एमआई के बाद अगर नया मरमर किसी पेशेंट में आ रहा है, जिसको अभी एमआई की हिस्ट्री है और अभी उसमें नया मरमर आ रहा है, तो वो माइट्रल रिगर्स ही होता है 100% ऑफ द टाइम्स। और एक्यूट रूमेटिक फीवर में भी जो है माइट्रल रिगर्स होते हैं, लेकिन क्रॉनिक रूमेटिक फीवर में आपका माइट्रल स्टेनोसिस होता है, अगर मैं आपको दिखा सकूँ यहाँ पे। तो क्रॉनिक जो रूमेटिक फीवर होता है उसमें माइट्रल स्टेनोसिस होता है, मगर जो एक्यूट होता है उसमें माइट्रल रिगर्जिटेशन होती है। आपने याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लेफ्ट वेंट्रिकल की डायलेशन के अंदर भी आपको ये मिल सकता है, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल अगर डायलेट हो जाएगा तो पैपिलरी मसल्स डायलेट हो जाएंगे और जो एन्युलस होता है वॉल्स के बीच में वो फैल जाएगा। माइट्रल वॉल्व प्रोलैप्स में भी ये मिल सकता है, लेकिन उसका ये अपना अलग मरमर है, तो उसको हम डिस्कस करेंगे सब। ट्राइकस्पिड रिगर जो है वो ज़्यादातर राइट वेंट्रिकल की डायलेशन से मिल सकता है, जैसे वो लेफ्ट वेंट्रिकल की डायलेशन से मिल रहा था। और इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस में आपको मिल सकता है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसका याद रखने के लिए। अच्छा, माइट्रल वॉल्व प्रोलैप्स जो है वो क्रेशेंडो मरमर है, यानी कि सिर्फ बढ़ेगा, और लेट क्रेशेंडो मरमर है, मतलब कि S1 के फ़ौरन बाद नहीं शुरू हो रहा है, S1 की कुछ टाइम के बाद शुरू हो रहा है। तो वैसे तो ये हमें पता नहीं चलेगा एज़ स्टूडेंट्स, बट ये इसकी क्वालिटी डिस्क्राइब की जा सकती है। और मिड सिस्टोलिक क्लिक ये आपने याद रखना है, ये सिर्फ माइट्रल वॉल्व प्रोलैप्स के अंदर ही होता है, तो ये आप लाज़मी याद रखें, ठीक है। ये यूजुअली बिनाइन होता है, इसके कोई सिम्पटम्स ज़्यादातर नहीं आते, मगर इसमें इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ये भी क्योंकि माइट्रल वॉल्व का है, तो ये एपिक्स के ऊपर ज़्यादा जो है अच्छा सुनाई देगा, और ये रोमैटिक फीवर की वजह से हो सकता है। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट उसका ये है, वो ये कि मिक्सोमेटस डीजेनरेशन प्राइमरी या सेकेंडरी टू कनेक्टिव टिश्यू, यानी कि आपको ये कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर्स में सबसे ज़्यादा मिलता है। तो अगर आपने इसकी एक चीज़ अगर याद रखनी है, वो ये है कि ये कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर्स में आपको सबसे ज़्यादा मिलता है। और ये मिक्सोमेटस डीजेनरेशन वाला जो वर्ड है ना, ये आपको एज इट इज़ याद रख लें, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। अच्छा, ये इसकी डिस्क्रिप्शन बताई थी कि ऐसा होता क्यों है। सो बेसिकली ये होता है कि वॉल वैसे इस तरीके से होता है, मैंने पिछली वीडियो में भी एक को बताया था, लेकिन माइट्रल प्रोलैप्स में क्योंकि वॉल्स जो है ना वो इस तरीके से हो जाते हैं, और ये जो इसका सरफेस है वो एट्रिया की साइड पे होता है। तो ये क्या करता है कि जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है ना, तो ये इस तरफ ओपन होता है, यार एट्रिया की साइड पे ओपन होता है। तो ये जब ओपन होते हैं तो उसका क्लिक साउंड आता है। वैसे वॉल्व इस तरह के होने चाहिए, लेकिन ये इस तरह का होता है। तो लीफलेट जो है प्रोलैप्स करते हैं लेफ्ट एट्रिया में,
ये बताया हुआ है, क्लिक साउंड इसमें आता है। और वीएसडी जो है वो सिस्टोलिक होता है, ये इम्पोर्टेंट है। और वो सिस्टोलिक होगा यानी थ्रू आउट द साउंड होगा S1 और S2 के बीच में। और ट्राइकस्पिड एरिया पे ये लेफ्ट लोअर स्टर्नल बॉर्डर जो है वो ट्राइकस्पिड एरिया उसके ऊपर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट होता है, सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट होता है। और ये कॉन्ट्रालाइटल होता है ऑफ कोर्स। और जितना ज़्यादा बड़ा वीएसडी होगा उसकी ज़्यादा ज़्यादा इंटेंसिटी होगी। तो ये आपको जो है वो सिस्टोलिक मर्मर्स याद रखना चाहिए। ये मैं बता दूं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हार्ट मर्मर्स का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपने याद रख। डायस्टोलिक मर्मर्स पे आ जाते हैं। डायस्टोलिक मर्मर्स पे एओर्टिक रीगर जाएगा। जाहिर सी बात है जिस वक्त एओर्टा को एओर्टिक वॉल्व को बंद रहना चाहिए उस वक्त वो खुल गया, यानी कि रिलैक्सेशन के टाइम पे डायस्टोलिक के टाइम पे उसको बंद रहना चाहिए मगर वो खुल जाता है। अर्ली डायस्टोलिक होता है डिक्रिशेंडो होता है, डिक्रीजिंग क्वालिटी क्वांटिटी में होता है, डिक्रीजिंग क्वांटिटी में होता है। और हाई पिच होता है, ब्लोइंग होता है। अच्छा ये जो है वो इसका ये हिसाब किताब है कि एओर्टिक जो एरिया होती है ना वो पेपर में वैसे तो बुक के अंदर राइट लिखी हुई है कि राइट स्टर्नल बॉर्डर लिखा हुआ है सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस, मगर ये राइट भी आ सकता है लेफ्ट भी आ सकता है। तो ये आपने एरियाज को एज सच एओर्टिक एरिया में थोड़ा सा आपने फ्लेक्सिबिलिटी रखनी है कि इसके अंदर क्या हो सकता है। तो ये राइट भी हो सकता है और लेफ्ट भी हो सकता है। अब इसका उन्होंने यहाँ पे रीज़न तो बताया हुआ है कि एओर्टिक रूट की डायरेक्शन होगी तो राइट पे आएगा, और अगर वॉल्वुलर डिजीज़ होगी कोई ऐसी कोई पैथोलॉजी होगी तो लेफ्ट पे आएगा, ये उन्होंने बताया हुआ है। तो वैसे आपने सिंपल सी टिप ये है कि इसको किसी एक एरिया के लिए आप मखसूस ना रखें, इसको आप फ्लेक्सिबिलिटी में छोड़ दें उसको। बस इसकी आपको प्रेजेंटेशन याद होनी चाहिए, ये वाली सारी जो लिखी हुई है यहाँ पे। जो इंस्टेंसेस हैं जिसके अंदर ये हो सकता है उसको बेयर निमोनिक से रखा जाए, तो बाइकस्पिड एओर्टिक वॉल्व आ जाता है, एंडोकार्डाइटिस आ जाता है, एओर्टिक रूट डायलेशन आ जाता है, रिवाइटिक फीवर आ जाता है। तो आपको याद रखने के सेकंड जो मोस्ट कॉमन वॉल्व होता है जो अफेक्ट होता है रिवाइटिक फीवर में वो एओर्टिक होता है। फर्स्ट जो होता है वो माइटल होता है जो हमने ऊपर पढ़ा था। वाइड पल्स प्रेशर होता है इसके अंदर। वाइड पल्स प्रेशर का मतलब ये है कि आपको आपका वैसे जो नॉर्मल पल्स होता है 120/80 होता है। वाइड पल्स प्रेशर का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल 170/140 बाय आपको 70 मिलेगा। अब देख रहे हैं कि दोनों के बीच में तकरीबन हाफ का डिफरेंस आ गया, कि आपको बेसिकली 180/180 बाय आपको 90 मिलेगा। उसे वाइड पल्स प्रेशर कहते हैं। अब इसका पूरा एक पैथोलॉजी है कि ये ऐसा क्यों होता है, किस तरीके से होता है, मगर उस डिटेल का कोई वैसे फ़ायदा है नहीं। आपको बस ये याद होना चाहिए कि ये पॉइंट इसका इम्पोर्टेंट। वो डिटेल भी कभी डिस्कस करेंगे हम आगे पैथोलॉजीज़ के अंदर ज़रूर, मगर अभी उसका कोई ऐसा पॉइंट नहीं है। इससे शॉर्ट फेमोरल पल्स का मतलब ये होता है कि फेमोरल पल्स जब आप फ़ील करेंगे तो वो बिल्कुल पतली-सी और ज़ोर से आपकी आँख से लगेगी। यानी आप जब ऑस्कल्टेट करेंगे तो पतली-सी और ज़ोर से ऐसा लगेगा कि कोई बुलेट ने स्ट्राइक किया है। इतनी तेज़ होगी और पतली-सी होगी बिल्कुल। नेल बाइट्स के अंदर आपको पल्सेशन मिल सकती है। अच्छा इसमें हेड बॉबिंग आपको मिल सकती है अगर पल्सेशन ज़्यादा सीवियर हो गई। इसके अंदर आपका हार्ट फेलियर हो सकता है, क्योंकि ज़ाहिर-सी बात है ब्लड सारा का सारा तो वापस आ रहा होगा हार्ट में, तो इजेक्शन फ्रैक्शन कम हो जाएगा और हार्ट फेलियर आपका हो सकता है। माइट्रोसिनोसिस का सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट मैंने आपको बता दिया था कि ये जो है लेट रिवाइटिक फीवर में हो सकता है। ऐसा हो सकता है कि कोई एक पेशेंट ने आपको कहें कि बचपन में उसको रोमैटिक फीवर हुआ था और अभी उसको कोई मरमर है तो क्या मरमर हो सकता है? तो ये वाला मरमर हो सकता है माइट्रोसिनोसिस। अब माइट्रोसिनोसिस को खोलना चाहिए डायस्टली में, लेकिन वो बंद रहता है, तो इस सिनोसिस इस वजह से डायस्टोलिक हो गया। इसमें ओपनिंग स्नैप होती है, जो कि इसका पैथोनिमोनिक है। ओपनिंग क्लिक जो थी वो मिड सिस्टोलिक क्लिक वो माइट्रल प्रोलैप्स में थी, ओपनिंग स्नैप माइट्रोस्टेनोसिस में होती है। और एक इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि क्रॉनिक माइट्रोस्टेनोसिस में आपका लेफ्ट एट्रियल डायरेक्शन कैविटेशन भी हो सकती है और पल्मोनरी कंजेशन भी हो सकती है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि माइट्रा एट्रियल फिब्रिलेशन हो सकती है, क्योंकि अब एट्रिया इतना आपका डायलेट कर जाता है ना कि फिर उसके अंदर जो प्रेशर पॉइंट्स होते हैं, जो कंडक्शन सिस्टम होता है वो पूरा ख़राब हो जाता है। एट्रियल फिब्रिलेशन होने का बहुत बड़ा चांस होता है और ये एक हाई पॉइंट है। ऑटो सिंड्रोम हो सकता है। ऑटो सिंड्रोम क्या होता है कि बेसिकली लेफ्ट एट्रिया इतना डायलेट कर गया कि वो आपके एसोफेगस को और या आपकी वेगस नर्व को जो है वो कंप्रेस करने लग जाता है, जिसकी वजह से
जो पेशेंट होता है उसकी आवाज़ के अंदर होर्सनेस आ जाती है, ठीक है, आवाज़ भारी हो जाती है या वो समझ में नहीं आती, वो खालीपन आ जाता है उसकी आवाज़ में, उसको हॉटनर सिंड्रोम बोलते हैं। ये भी इम्पोर्टेंट है। और हेमोप्टासिस होगी आप, क्योंकि ज़ाहिर-सी बात है ब्लड जमा होता जाएगा तो ऊपर आके जो है जीआई के अंदर आने लगेगा और राइट हार्ट फेलियर हो सकता है, क्योंकि अब ब्लड पूरा जमा हो रहा है, तो कंजेस्टिव हार्ट फेलियर की तरफ सिचुएशन जा सकती है। ठीक है, एओर्टिक ओपनिंग स्नैप क्यों होता है? क्योंकि अचानक से जो है वाइटल वॉल्व खुल जाता है, प्रेशर बिल्ड होते यहाँ तक जो है ना प्रेशर बिल्ड हो रहा होता है और यहाँ पे अचानक से जो है वो खुल जाता है। ये पूरा जो एरिया होता है फिर जो प्रेशर वो बिल्ड कर रही होती है और वो खुल जाता है फिर अचानक से। लेफ्ट एरिया का प्रेशर लेफ्ट वेंट्रिकल से ज़्यादा होना चाहिए डायस्टोलिकल, तभी ये खुलेगा। फिर कुछ मर्मर्स आते हैं जो आपके कंटिन्यूअस होते हैं, यानी कि ये थ्रू आउट द साइकिल चलेंगे, इसका कोई स्पेसिफिक नहीं है और ये बहुत से आसान मर्मर्स ये है। कुछ वर्ड्स है जो आपको याद रखने, कंटिन्यूअस मशीन लाइक मर्मर याद रखना है आपने। इंफ्राकैविकुलर एरिया पे ये मिलता है और ये रूबेला जो टॉर्च इन्फेक्शन होते हैं या तो रूबेला की वजह से मिल सकता है या तो प्रीमैच्योरिटी की वजह से मिल सकता है, क्योंकि डक्टस आर्टेरियोसिस कुछ ही टाइम बाद बंद हो जाता है बर्थ के बाद। ठीक है, तो आगे चलते हैं।